तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एस इलेक्ट्रॉनिक्स। तो फिर से कमाल की वीडियो लेके चला आया हूँ। तो आज हमारे पास रिपेयर होने के लिए आया है एक ब्लूटूथ हेडफोन। तो इसको हम रिपेयर करेंगे, फुल डिटेल्स में आपको दिखाएंगे इसको रिपेयर कैसे करते। तो इसका मेन प्रॉब्लम है क्या, जब भी हम इसको इस ब्लूटूथ को हम ऑन कर रहे तो इसमें ठीक से कोई आवाज़ नहीं आ रहा है, कर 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 से कोई आवाज़ आ रहा है। तो इसको रिपेयर करेंगे, फुल डिटेल्स में आपको दिखाएंगे कैसे रिपेयर कैसे करते हैं। आपको इससे कुछ भी नॉलेज मिलेगा, वीडियो से आपको कुछ भी नॉलेज मिलेगा। तो ज़्यादा बात ना करते चलते वीडियो की तरफ। तो वीडियो से पहले इसको हम एक बार आपको चेक करके दिखा देते हैं। तो चेक करते हैं आप लोग। इसको पहले हम ऑन कर लेते हैं। ये देख सकते हैं ऑन हो चुका है, इंडिकेटर शो कर रहा है। तो इसमें हम थोड़ा सा सॉन्ग प्ले करके आपको चेक करके दिखाएंगे। तो इसको एक बार चेक करके दिखा देते हैं। देख सकते हैं इसमें कोई सॉन्ग नहीं आ रहा है। जब हम इस वायर को थोड़ा हिला दें तब इसमें सॉन्ग चल रहा है, इसका मतलब हम वायर में ही प्रॉब्लम है। तो इसको रिपेयर करेंगे। इस बोर्ड को जो कवर है, इस बोर्ड को कवर को खोल के बोर्ड को बाहर निकलेंगे। बाहर निकालने के बाद इसको देखेंगे इसका मेन प्रॉब्लम क्या है। तो चलते हैं, इस कवर को खोल लेते हैं। तो इस बोर्ड को हम सबसे पहले खोल लेते हैं। इस तरीके से हम खोलेंगे इस बोर्ड को, ध्यान से खोलना आप लोग। तो देख सकते हैं ये खुल चुका है हमारा बोर्ड। देख सकते हैं खुल चुका है हमारा बोर्ड। इस बोर्ड को हम बाहर लेके आएंगे। तो देख सकते हैं बाहर आ चुका है। इसके बाद हम क्या करेंगे, एक बार हम इस स्पीकर को चेक करेंगे। हमारे स्पीकर का जो पोर्शन है उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, एक मल्टीमीटर चाहिए। मल्टीमीटर को कंटिन्यू टू मोड पे रख के इसको चेक करना है। तो इस तरीके से तो देख सकते हैं इसमें कोई वैल्यू शो नहीं कर रहा है और कोई रीडिंग कोई वैल्यू नहीं शो कर रहा है और बीप का साउंड भी नहीं आ रहा है। स्पीकर हमारा सही होता तो बीप का साउंड आता। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस सोल्डिंग आयरन से जो वायर, स्पीकर का वायर जो कनेक्ट है उसको हम रिमूव कर लेंगे। ये देख सकते हैं रिमूव कर लिया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम इसको साइड में रखते हैं। तो हमें क्या करना है, जो इसका देख सकते हैं ये पेस्टिंग जो कवर होता है इसको खोलना है हमें। तो ये तो खुलेगा नहीं, इसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ से वायर को काट देंगे इस तरीके से। देख सकते हैं काट दिया है। इसके बाद वायर छील लेंगे। तो हमारे चैनल पे जो नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। हमारा जो चैनल है उसमें रिपेयर का ऑल टोटल वीडियो अपलोड होता है। जेन्युइन जो काम होता है वो हम करते हैं, कोई उल्टे सीधे काम नहीं होता हमारे चैनल पे। तो इसको हम इस तरीके से करेंगे। थोड़ी देर के लिए इसको लगा के रखना सोल्डिंग आयरन से, तब इसका सोल्डिंग आयरन चलेगा। एक बार से नहीं चलेगा सोल्डिंग आयरन से, सोल्डर से। तो देख सकते हैं सोल्डिंग आयरन चल चुका है। थोड़ा और भी चल लेते हैं। ये देख सकते हैं चल चुका है, इसमें भी चल गया है। तो इसके बाद हम फिर से एक बार मल्टीमीटर लेकर चेक करेंगे। ये देख सकते हैं अब इसमें वैल्यू शो कर रहा है, बीप का साउंड भी आ रहा है। हमारा स्पीकर तो ये ओके हो चुका है। सिंपल सा प्रोसेस है, आप देखेंगे तो आप भी रिपेयर कर सकते हैं। वीडियो को आप ध्यान से देखना, इससे आपको कोई नॉलेज मिलेगा। तो इसको फिर से हम सोल्डिंग आयरन से सोल्ड कर देंगे बॉडी के साथ में, बोर्ड के साथ में। तो फ्रेंड्स हम इसको ऑन लिया है। तो इसको हम सॉन्ग प्ले करते हैं। तो देख सकते हैं सॉन्ग हो रहा है, आप सुन सकते हैं।
तो इसको भी हम रिपेयर करेंगे, जो दूसरा वाला पॉइंट है इसको भी हम रिपेयर करेंगे। तो चलते रिपेयर करते हैं। तो इसको हम ऑफ कर लेते हैं। दूसरा वाला जो स्पीकर है वो भी नहीं सॉन्ग प्ले हो रहा है, गाना नहीं बज रहा है, तो इसको भी हम चेक करेंगे। तो फिर सिंपल सा प्रोसेस है, पहले में जो हमने किया है वही करेंगे, इसके बाद चेक करेंगे, बाद में चलेगा कंटिन्यू मोड पे। तो चेक करते हैं, तो देख सकते हैं ये, देख सकते हैं रीडिंग तो शो हो रहा है, एक बार आके चला जा रहा है, देख सकते हैं। तो इसमें कोई क्लिप का साउंड भी नहीं आ रहा है। तो फिर से वही प्रोसेस हम करेंगे, इसको खोलेंगे, खोलने के बाद इस क्लिप को हटाएंगे, हटाने के बाद देखते हैं क्या होता है। तो क्लिप को हमने खोल लिया, साइड में रखते हैं। तो इसको चेक कर लेते हैं, देख सकते हैं कोई क्लिप का साउंड भी नहीं आ रहा है। तो इसको हम फिर से इधर से काट लेंगे, हमने काट दिया है। इसको फिर से एक बार हमें चेक करना है। तो देख सकते हैं ये रिपेयर हो चुका है, बीप साउंड आ रहा है और रीडिंग भी शो कर रहा है। तो इसको फिर से एक बार हम इस बोर्ड के साथ में ज्वाइन करेंगे सोल्डरिंग से। तो फ्रेंड्स हम इसको कंप्लीट होकर फिटिंग करना कंप्लीट हो चुका है और हमारा इसको पावर ऑन करना कंप्लीट हो चुका है। तो इसमें हम पावर ऑन कर लिया है, इसमें गाना ऑन करते हैं हम। तो हमने इसमें गाना प्ले कर दिया है, तो देख सकते हैं इसमें भी आवाज़ आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, क्लियर साउंड है, कोई प्रॉब्लम भी नहीं हो रहा है। आप देख सकते हैं ये हिला रहा है फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स हमारा देख सकते हैं ब्लूटूथ सिंपल सा प्रोसेस में इस ब्लूटूथ को हमने रिपेयर कर दिया है। तो आप वीडियो को फुल देखना, आपसे इससे आपको कुछ भी नॉलेज मिलेगा। तो घर बैठ के आप कोई पुराना जो ब्लूटूथ हेडफोन है उसको भी रिपेयर कर सकते हैं। और हमारा चैनल पे इस तरीके का वीडियो अपलोड होता है, जो जेन्युइन होता है वही हम अपलोड करते हैं। तो हमारा जो वीडियो है उससे आपको कोई नॉलेज मिलेगा, इसी तरीके का वीडियो हम अपलोड करते हैं। तो मेरे चैनल पे नया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करके जाना। तो वीडियो को फुल देखने के लिए धन्यवाद।